الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد والمرسلين أما بعد नमाज़ बहुत अहम इबादत है और मुसलमान होने के बाद पहला फ़र्ज़ नमाज है और अगर नमाज दुरुस्त है तो फिर वारे नहीं आ रहे हैं मीरा सुन ने एक जगह फरमाया सबसे बड़ा वजीफ़ा पाँच वक्त की नमाज़ बाजमात अदा करना है ये बहुत बड़ी सादत की बात है नमाज़ में कुछ ऐसे काम हैं अगर किए जाएं तो नमाज़ फासिद हो जाती है नमाज़ टूट जाती है तो नमाज़ को जो तोड़ने वाली चीज़ें हैं वो आज मैं अर्ज़ करता हूँ अल्लाह करे कि आपके जहन में बैठ जाएं और अपनी नमाज को दुरुस्त करने में कामयाब हो जाएं। नमाज़ पहला एक जो फासिद है जो मुफसद नमाज है जो नमाज को तोड़ने वाली बात है वो ये कि बातचीत करना नमाज में आगे जैसे आपने तकबीर तहलिमा कही हाथ बाँध लिए तो अब आपके लिए लाजिम है कि किसी से बातचीत नहीं करेंगे कोई भी किसी किस्म की बात करेंगे तो नमाज से आप निकल जाएंगे, नमाज टूट जाएगी इसी तरह किसी को सलाम किया सलाम किया तो नमाज़ टूट गई या सलाम का जवाब दिया किसी ने कहा कहाकम आपने जवाबन कह दिया अस्सलाम Wa तो जवाब देने से भी नमाज जो है ये टूट जाएगी इसी तरह छींक का जवाब देना किसी को छींक है उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह तो आप जवाबन आपने कह दी और तो ये जवाब देने की वजह से नमाज़ टूट जाएगी हाँ ये जेनशीन के नमाज़ में ख़ुद छींक आए तो ख़ामोश रहे बेहतर यही है लेकिन अगर अलहमदिल्ला कह लिए तब भी हर्ज नहीं और अगर उस वक्त हमदना की तो फारक हो के ले जवाब की बात हो रही है कि छींक किसी को आई उसने अलहमदिल्ला कहा आपने जवाबन कह दिया यारहमल्ला तो अब नमाज़ टूट गई इसी तरह खुशखबरी सुनकर किसी ने कोई खुशखबरी सुनाई तो आपने नमाज में कह दिया अल्हम्दुलिल्लाह तो नमाज में इस तरह जवाब देने से नमाज टूट जाती है फासिद हो जाती है या किसी ने बुरी ख़बर सुना दी किसी की मौत की ख़बर सुन ली आपने तो उस वक्त तो आपने नमाज में कह दिया इन्ना ही तो इस तरह कहने से भी नमाज टूट गई ये जवाबन कहने की वजह से इसी तरह अजान का जवाब देना ये नमाज पढ़ रहे थे अजान का जवाब दिया तो नमाज़ टूट जाएगी इसी तरह अल्लाज वजल का नाम सुनकर जवाबन जल्ज जला या आजावजल कहा तो इस तरह कहने से भी नमाज़ टूट जाएगी सरकारी अलैहि सल्ला ही ही वसल्लम का नाम नामी इसमें गरामी ये सुनकर जवाबन दरुद पाक पढ़ा ए किसी ने नाम लिया तो आपने सल अल्ला वसलम इस तरह कहा तो नमाज़ टूट गई हैं और अगर जला जलालू सल्ला जवाब की नीय से ना कहा तो नमाज ना टूटी ये लदा लेकिन जवाबन अगर कहा तो फिर नमाज़ टूट जाएगी इसी तरह दर्द है या मुसीबत की वजह से ये अल्फाज निकले आह उह उफ तुफ वगैरह ये निकल गए या आवाज़ से रोने में हरफ़ पैदा हो गए तो नमाज फासिद हो जाएगी और अगर रोने में सिर्फ आंसू निकले आवाज़ और हरूफ नहीं निकले तो हर्ज नहीं और अगर नमाज में इमाम के पढ़ने की आवाज़ पर रोने लगा और अरे नाम हाँ जुबान से जारी हो गया तो कोई हर्ज नहीं कि ये खुशू के बास है और अगर इमाम की खुश इलहानी के सबब ये अल्फाज कहे तो नमाज टूट गई ये जे निशी कर लीजिए मसला इसी तरह अब मरीज़ की ज़ुबान से बेअ्तियार आह ऊह निकला नमाज ना टूटी यूँ ही छींक, जमाही खांसी डकार वगैरह जितने हरूफ़ मजबूरा निकलते हैं मुआफ़ हैं और फूकने में अगर आवाज़ पैदा ना हो तो वो सांस की मिसल है और नमाज फास्त नहीं होती मगर कसदन फूंकना मकरू है और अगर दो हरूफ़ पैदा हों जैसे उफ तुफ़ तुफ, तो नमाज फासिल हो गई इसी तरह खंखारने में जब दो हरूफ़ जाहिर हों जैसे अख तो मुफ्द है आख कहा तो है हाँ अगर उज़र या सही मकसद हो मस तबीयत का तकाजा है या आवाज़ साफ करने के लिए हो या इमाम को लुकमा देना मकसूद हो या कोई आगे से गुज़र रहा हो तो उसको मुतवजा करना हो तो इन वजूहत की बिना पर खांसने में कोई मज़ायक नहीं इसी तरह मसहाब शरीफ से या किसी कागज़ से या महरा वगैरह में लिखा हुआ देख कर कुरान पाक पढ़ना हाँ अगर याद तो है याद पर ही पढ़ें और मसब शिव या महरा वगैरह में सिर्फ नज़र है तो हर्ज नहीं और अगर किसी कागज़ वगैरह पर आयत लिखी है इसे देखा और समझा मगर पढ़ा नहीं तो इसमें कोई मुका नहीं इसी तरह इस्लामी किताब है या इस्लामी मजमून है दुरान नमाज़ जान बूझ कर देखना और इरादतन समझना ये मकर है दुनियावी मजमून हो या ज़्यादा कराहत ये ज़्यादा कराहत है लिहाजा नमाज में अपने क़रीब किताबें या तहरीर वाले पैकेट या और शॉपिंग बैग मोबाइल फ़ोन या घड़ी वगैरह इस तरह रखिए कि इनकी लिखाई पर नज़र न पड़े या इन पर रुमाल वग़ैरह रख दीजिए नीज दौरानी नमाज सतून वग़ैरह पर लगे हुए स्टिकर इश्तिहारत और फ्रेम वग़ैरह पर नज़र डालने से बचिए अच्छा अमले कसीर से नमाज टूट जाती है अमल कसीर की तारीफ भी अर्ज़ करता हूँ कि अमल कसीर नमाज को फासिल कर देता है जबकि ना नमाज़ के अमाल से हो ना ही असलाह नमाज के लिए किया गया हो जिस काम के करने वाले को दूर से देखने से ऐसा लगे कि ये नमाज में नहीं है बल्कि अगर गुमान भी गालिब हो कि नमाज में नहीं तब भी अमल कसीर है और अगर दूर से देखने वाले को शक व शुबा है कि नमाज में है या नहीं तो अमले कलील है और नमाज फासिद ना होगी इसी तरह दुरान नमाज लिमास पहनना दुरान नमाज कुर्ता या पजामा वगैरह या तहमत बांधना इससे नमाज फासिद हो जाएगी दुरान नमाज शितर खुल गया और इसी हालत में कोई रुकन अदा हो गया तो तीन बार सुबह कहने की मकदार वकफा गुजर गया तो नमाज़ फासद हो गई इसी तरह मामूली सा भी खाना या पीना मसलन तिल बग़ैर चबाए निकल लिया या कतरा मुंह में गिरा और निकल लिया इससे नमाज फासिद हो जाती है नमाज शुरू करने से पहले ही कोई चीज़ दांतों में मौजूद थी इसे नगल लिया तो अगर अगर वो चने के बराबर है या इससे ज़्यादा थी तो नमाज फासिद हो गई और अगर चने से कम थी तो मकर है और नमाज से कबल कोई मीठी चीज़ खाई थी अब इसके अज़ा मुँह में बाकी मुंह में बाकी तो नहीं है लेकिन सिर्फ़ लुआब दहान में कुछ असर रह गया इसके निगलने से नमाज फासिद ना होगी और मुंह में शक्कर वग़ैरह हो के गलब में पहुंची नमाज फासिद हो गई इसी तरह दांतों से खून निकला अगर थूक गालिब है तो निगलने से फासिद ना होगी वरना हो जाएगी दांतों से खून निकला अगर थूक गालिब है थूक गालिब है ना तो निकलने से नमाज जो है फासिल ना होगी अगर खून गालिब है तो फिर फासिल हो जाएगी इसी तरह गलबा की अच्छा लामत भी जेनिश कर लीजिए गलबा की अमत यह है कि अगर हलक से हलक में मज़ा महसूस हो तो नमाज फासिल होगी नमाज तोड़ने में ऐके का अतबार है और वज़ू तोड़ने में रंग का लिहाजा वज़ू उस वक्त टूटता है जब थूक सुरुख हो जाए और अगर थूक जर्द है तो वज़ू बा... बाकी है इसी तरह बिलाज़र सीने को सिमत काबा से पैंतालीस डिग्री या इससे ज़्यादा फेरना यह नमाज़ को फासिल कर देता है अगर उज़र से हो तो मुफसिद नहीं मसला वज़ू टूट जाने का गुमान हो और मुँह फेरा ही था कि गुमान की ग़लती जाहिर हुई तो अगर मस्जिद से ख़ारिज ना हुआ हो तो नमाज फासिद ना होगी इसी तरह नमाज में सांप वगैरह मारने का सांप बिच्छू को मारने से नमाज नहीं टूटती जबकि न तीन कदम चलना पड़े न तीन ज़रब की हाजत हो वरना नमाज फासिद हो जाएगी और सांप बिच्छू को मारना उस वक्त मुबा है जबकि सामने से गुजरे और ईज़ा यानी तकलीफ़ देने का खौफ हो अगर तकलीफ़ पहुंचाने का अंदेशा ना हो तो मारना मकरू है इसी तरह आ, पैदर पे तीन बाल उखेड़े या तीन जुएँ मारी या एक ही जूँ को तीन बार मारा नमाज जाती रही और अगर पैदर पे ना हो तो नमाज फासिद ना हुई मगर मकरू है ऐसा नहीं करना चाहिए अच्छा ए एक रुकन में तीन बार खुजाने से नमाज फासिद हो जाती है यानी यूं खुजाकर कर हाथ हटा लिया फिर खुजाया, फिर हटा लिया ये दो बार हुआ अब अगर इसी तरह तीसरी बार किया तो नमाज जाती रहेगी और अगर एक बार हाथ रख कर चंद बार हरकत दी तो ये एक ही बार एक ही मरतबा खुजाना कहा जाएगा तकबीरती इंतकाल में अकबर के अलिफ को दराज किया यानि किसी ने आल्ला या मादल अकबर कहा या बाकि पर अलीफ पढ़ायानि अकबर कहा तो नमाज़ फ़ासिल हो गई और अगर तकबीर तहिमा में ऐसा हुआ तो नमाज शुरू ही नहीं हुई अक्सर मुकबर जो होते हैं जमात में इमाम की तकबीरात पर ज़ोर से तकबीरें कहकर आवाज़ें पहुंचाने वाले जो हैं उनको मुकबर कहते हैं ये ग़लतियाँ ज़्यादा करते हैं और यूँ अपनी और दूसरों की नमाज गारत करते हैं लिहाजा जो इन अहकाम को अच्छी तरह ना जानता हो उसे मुकबर नहीं बनना चाहिए और किरात या अजकार नमाज में ऐसी ग़लती जिससे माना फासिद हो जाए नमाज़ फासद हो जाती है तो इन चीज़ों का जेनशीन कीजिए इन चीज़ों को ज़रूर याद कीजिए अगर हमारी नमाज दुरुस्त होगी तो ही हमें इसके फ़वाद मिलेंगे और नमाज की बेशुमार बरकतें हैं बेशुमार फ़ाइल हैं तो इनके मसाइल इनके वाजिबात इनके मुफीदात इनके फ़राज़ शराइ़ वग़ैरह सबको याद कीजिए ताकि हम अपने रब की बारगाह में खड़े हों तो सही तरीक़े से नमाज अदा कर सकें अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ अमल की तोफ़ीकता फ़रमाए तामीम बिजाही नबीमी सल्ल